पाकिस्तान में बड़ा प्लेन क्रैश, कॉलोनी में जा गिरा विमान। पायलट ने कहा हमारे इंजन खराब है, फिर सिर्फ चीखों की आवाज आई। पाकिस्तान के सबसे बड़े शहर राजधानी कराची में शुक्रवार को पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का विमान दिल दहला देने वाले हादसे का शिकार हो गया। PIA के प्रवक्ता अब्दुल्ला हाफिज ने बताया कि विमान में चालक दल के 8 सदस्य और 99 मुसाफिर सवार थे। इस विमान का संपर्क लैंडिंग के 1 मिनट पहले ही टूट गया था। इसके क्रैश होते ही पूरा इलाका धुएं के गुब्बार से भर गया, यहाँ तक कि आग की लपटें भी काफी तेजी से उठ रही थी। स्थानीय मीडिया की माने तो इस हादसे में तकरीबन 25 स्थानीय लोग भी घायल हो गए हैं। हादसे के बाद दुर्घटनाग्रस्त विमान के पायलट सज्जाद गुल की आखिरी डिस्ट्रेस कॉल सामने आई है, जिसे सुनकर पता चलता है कि क्रैश से कुछ सेकंड पहले क्या हुआ था। पायलट ने टूटे हुए सिग्नल के बीच कंट्रोल रूम को इंजन खराब होने के बारे में बताया था। पायलट और कंट्रोल रूम के बातचीत के ऑडियो में पता चलता है कि बहुत ही कम समय के भीतर जिंदगी और मौत का फैसला हो गया। टूटे फूटे सिग्नल के बीच ऑडियो में पायलट ने कहा हमारे इंजन खराब हो चुके हैं, जिसके जवाब में कंट्रोल रूम की तरफ से जवाब आया क्या आप लैंडिंग के लिए तैयार हैं? और फिर जो हुआ वो सिर्फ चीखे लेकर आया। PIA के CEO ने बताया कि पायलट ने तकनीकी खराबी की सूचना दी थी। पायलट को बताया गया कि दोनों रनवे लैंडिंग के लिए तैयार हैं। क्या तकनीकी खराबी थी, इस बारे में पता लगाया जा रहा है। हादसे में 2 लोग मौत को मात देने में कामयाब रहे। इनमें से एक बैंक ऑफ पंजाब के अध्यक्ष जफर मसूद हैं और दूसरे वरिष्ठ पत्रकार अंसार नकवी हैं। दोनों को हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। बताया जा रहा है कि जैसे यह विमान लैंडिंग के लिए कराची एयरपोर्ट में उतरने वाला था, वैसे ही यह मॉडल कॉलोनी के पास क्रैश हो गया। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक विमान पहले एक मोबाइल टावर से टकराया और बाद मकानों के ऊपर गिरकर दुर्घटनाग्रस्त हो गया। अभी के लिए बस इतना ही। अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए आजाद सिपाही के साथ।